बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम में अचानक और बड़ी ख़तरनाक तब्दीलियों का सिलसिला तेज़ी से जारी है। इस दौरान मुल्क के चारों सूबों में गरज चमक, तेज़ आंधी और यालाबारी समेत तूफ़ानी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। वेदर लवर्स ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज शाम रात सुबह पंजाब के बेशतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहने का इम्कान, ताम शाम रात के औकात में गर्द आलूद हवाएँ चलने का इम्कान है। गुजरांवाला, गुजरात, लाहौर, कसूर, मियांवाली, सरगोदा, लिया और बकर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, ताहम बारखान, कलात, लसबेला, अवारान, खुशदार और गिरदनुमा में चंद एक मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहने का इम्कान, ताहम एबटाबाद, मानसरा, कुरम और कोस्तान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। सिंध के बेशतर अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, ताहम जैकबाबाद, दादू, लाड़काना और गिरदनुमा में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। वेदर लवर्स याद है कि 12-13 जून से 20 जून के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में शदीद बारिशों के इम्कान बन चुके हैं। समंदरी तूफान और परी मानसून बारिशों से शदीद मौसमी सूरत हाल पैदा होने का इम्कान है, इसलिए किसान और शहरी मोहतात रहें।